Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. This is Abdul Malik Hashmi and you are watching my YouTube channel. For more videos, please subscribe my YouTube channel and leave your comments below. 21वीं आवाज एंग और अंक की है. इट इज़ अ nasalized साउंड. यह आवाज नाक से पैदा होती है. अंग. इसे NG और NK की शक्ल में लिखा जाता है, जिसे लिसानियात की इस्तिलाह में ग्राफीम कहते हैं. माहिरीन लिसानियात का इस अमर में इख्तिलाफ है कि ये कॉन्सोनेंट डाइग्राफ में से है या कॉन्सोनेंट ब्लेंड में से. मिसालें हम देखते हैं. सिंग, Sing. मंकी, सिंक. इसमें नून की आवाज नाक में जा रही है और नून की आवाज वाज़े नहीं हुई. एन की आवाज जो है वाज़े नहीं हुई. ऐसे नहीं पढ़ेंगे सिन, सिंग, मन की, ऐसे नहीं, बल्कि आपने पढ़ा सिंग, मंकी. नून का मखरज या नून गुन्ने का मखरज जो है उर्दू में या अरबी में वो बिल्कुल इसी तरह का है. उसकी मिसाल भी हम देखते हैं. उर्दू और अरबी से कुछ मिसालें. अरबी में वी हैव मिनकुम तुनज़िरहुम. मिनकुम तुनज़िरहुम में जो नून की आवाज़ है या अरबी तजवीद के हिसाब से इख्फा हो रहा है. इख्फा का मतलब होता है नून की आवाज़ को छुपाना. तो बिल्कुल ये वही साउंड है, NG वाली साउंड, इंग वाली साउंड जो है इंग्लिश में मौजूद है. उर्दू में भी हमारे पास इस तरह की साउंड पाई जाती है. जैसे आप देख रहे हैं दो लफ्ज़ संग, जंग. इसको सनग, जनग नहीं पढ़ेंगे, या नून वाज़े नहीं होगा. ये साउंड हमारे पास, ये डायग्राफ इंग्लिश में भी, उर्दू में और अरबी में दोनों है. इसको अलग नाम से जाना जाता है. Few more examples. Long, song, thing, wing. आज के लिए इतना काफ़ी. Thank you for watching my video. Please do subscribe my YouTube channel. For more videos, please click the bell icon.